हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं कोल्ड सोल्ट टेबलेट के बारे में। दोस्तों, यदि सर्दी जुकाम हो रहा है, गले में खराश है, नाक बह रही है, तो आप इसे कोल्ड सोल्ट टेबलेट का उपयोग करके ठीक कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों, सर्दी जुकाम के कारण बुखार आ गया है तो भी आप कोल्ड सोल्ट टेबलेट का द्वारा ठीक हो सकते हैं, क्योंकि इसमें पैरासीटामोल 500 mg की स्ट्रेंथ में होता है, जो बुखार के साथ सिर दर्द, कमर दर्द, हाथ पैर दर्द में भी आराम प्रदान करता है। दोस्तों, कोल्ड सोल्ट टेबलेट का अच्छा रिजल्ट मिले और सर्दी जुकाम बुखार जल्दी ठीक हो जाए, इसके लिए आप इसके साथ एक एंटीबायोटिक का भी यूज कर सकते हैं। दोस्तों, कोल्ड सोल्ट टेबलेट के कंपोजिशन की बात करें तो इसमें सेट्रिजिन डाइहाइड्रोक्लोराइड 5 mg की स्ट्रेंथ में, फेनिलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड 10 mg की स्ट्रेंथ में होता है। साथ ही दोस्तों, पैरासीटामोल 500 mg की स्ट्रेंथ में प्रेजेंट रहता है। अब दोस्तों, इसका डोज जान लेते हैं। आप इसका इस्तेमाल खाने के पहले और खाने के बाद दोनों ही समय कर सकते हैं, पर आप खाने के बाद ही ले तो ज़्यादा उचित रहेगा। आप दिन में इसे 1 से 3 बार ले सकते हैं। यदि ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो तो एक एंटीबायोटिक के साथ इसे सुबह शाम आप ले सकते हैं। दोस्तों, कोल्ड सोल्ट टेबलेट का उपयोग करने से कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, उन्हें जान लेते हैं। इससे उल्टी हो सकती है, चक्कर आना, जी मचलाना, पेट में दर्द, गैस बन सकती है, दस्त लग सकते हैं, स्किन पर खुजली चल सकती है या रेडनेस हो सकती है। साथ ही दोस्तों, किसी में सेट्रिजिन के कारण नींद ज़्यादा आ सकती है। ये केवल इसका उपयोग करने तक ही रहते हैं, फिर समाप्त हो जाते हैं। दोस्तों, कोल्ड सोल्ट टेबलेट के MRP की बात करें तो इसकी 10 टेबलेट 55 रुपये की MRP में मिल जाती हैं, यानी लगभग 5 रुपये प्रति टेबलेट आपको मिल सकती है। दोस्तों, कोल्ड सोल्ट टेबलेट के काम करने का तरीका जाने तो इसमें जो सेट्रिजिन डाइहाइड्रोक्लोराइड होता है वह एलर्जिक लक्षण जैसे सर्दी जुकाम, नाक बहना, आंखों से पानी निकलना, इन सब में राहत प्रदान करता है। फेनिलेफ्रिन की बात की जाए तो यह बलगम को पतला करके बाहर निकाल देता है, जिससे सांस लेने में आसानी हो जाती है। साथ ही दोस्तों, पैरासीटामोल बुखार और दर्द को दूर करता है। इस प्रकार से तीनों दवाइयाँ मिलकर अपना काम करती हैं और इन सभी समस्याओं को समाप्त करती हैं। तो इस प्रकार दोस्तों, ये थी जानकारी कोल्ड सोल्ट टेबलेट के बारे में। यदि दोस्तों आप कोल्ड सोल्ट टेबलेट का इस्तेमाल करते हैं तो अपने डॉक्टर की सलाह ले सकते हैं। वीडियो यदि अच्छा लगा हो तो इसे लाइक ज़रूर करें। साथ ही दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद दोस्तों।